बोलेंगे अभी तक तो तुम मना कर रहे थे जेई नीट में आने के लिए, अब कैसे आ रहे हो? कहेंगे ये सब इनकी मार्केटिंग थी, इन लोगों ने उकसाया है, मेरा मन नहीं था, हमने पहले अनाउंस कर दिया था हम नहीं आ रहे हैं। इन लोगों ने जो कीचड़ उछाली है ना, अभी हमें कीचड़ में आना पड़ रहा है, तब हम आ रहे हैं जेई नीट में, हमारा मन नहीं था। ये इस मार्केट को साफ करने के लिए हमें आना पड़ता है। ये जो तुम्हारे गंदे काम है ना, इस गंदे काम को साफ करने के लिए आना पड़ता है।